Hello everyone, so welcome to our lecture number 8 of class 8 general science. Okay, in the first 7 lecture we have completed the chapter number 1 and chapter number 2. Now we are going to start our chapter number 3, that is force and pressure. Okay, so in this chapter we are going to study different types of forces. Okay, how forces are applied on a particular body, what is the impact of force when it is applied on a body, we are going to study it. We will see what is pressure, okay, and the impact of pressure on different states of matter. Okay, also we are going to study about the Archimedes principle. So there was a scientist known as Archimedes. Okay, he discovered something. So what was his discovery? We are going to study this in this particular chapter. Okay, so to begin with, we will see the definition of force first. So what is force? The definition is quite simple. It is physical entity that causes change in direction, speed or motion of an object. So it is one of the fundamental property, okay, which is seen in any object which is performing a motion or which is there in a rest position. Koi sa bhi object ho, entire universe mein koi sa bhi ek object ho, okay, earth surface ke upar koi sa bhi object ho, to wo object agar rest position par bhi hai, kuch kaam nahi kar raha hai, stationary hai, to bhi uske upar ek physical parameter jo hai wo apply hone wala hai, aur wo parameter kya hai? Force hai. Okay, और उस स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को अगर उठ के या फिर मोशन परफॉर्म करना है, ओके, मोशन को इनिशिएट करना है, तो उसको किसकी जरूरत है? फोर्स की जरूरत है. और अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन परफॉर्म कर रहा है और उसे अपना डायरेक्शन चेंज करना है या फिर उसको अपनी स्पीड बढ़ानी है, तो भी उसे किसकी जरूरत है? फोर्स की जरूरत है. तो फोर्स क्या है? व्हाट इज फोर्स? इट इज अ fundamental property or physical entity which is going to cause some change in direction, speed or motion of a particular object. Okay, now there are three laws which can be studied to define this force. Okay, force actually hai kya? Force ko samajhne ke liye तीन लॉज एक साइंटिस्ट ने हमें दिए थे. उस साइंटिस्ट का नाम क्या है? सर आइजैक न्यूटन. ओके, और उस लॉज को हम लोग क्या बोलते हैं? लॉज ऑफ मोशन बोलते हैं. सो टू अंडरस्टैंड फोर्स मोर ब्रीफली, वी आर गोइंग टू सी द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. ओके, सो न्यूटन का जो पहला लॉ है वो हम लोग समझने की अभी कोशिश करेंगे. व्हाट इज द स्टेटमेंट? अ स्टेशनरी ऑब्जेक्ट ऑन विच नो फोर्स इज एक्टिंग, ओके, remains stationary. So what is the first sentence in the statement? That any stationary object is going to remain in the same way only. It is going to be remain stationary until and unless an external force is acting on it. Suppose kisi table ke upar agar ek box rakha hua hai, so wo box jo hai wo table ke upar as it is usi position mein hi rahega jab tak कि कोई दूसरा आकर के उसको एक्सटर्नल फोर्स प्रोवाइड ना करे और उसको वहां से मूव ना करे. ओके, दिस बॉक्स इज गोइंग टू रिमेन एट दिस पोजीशन ओनली. इट इज नॉट गोइंग टू चेंज इट्स पोजीशन टू दिस पार्ट ऑफ द टेबल. व्हाई? इफ एन एक्सटर्नल फोर्स इज नॉट अप्लाइड, इट इज गोइंग टू रिमेन एट द सेम पोजीशन. एंड वंस वी अप्लाइड एक्सटर्नल फोर्स, इट इज गोइंग टू चेंज इट्स पोजीशन. ओके, सो any stationary object on which no force is acting, it is going to remain stationary. And if an object is performing motion, okay, suppose an object in motion, it is performing a motion, that it will perform the motion with same speed and it is not going to change the direction until and unless force acts on it, an external force acts on it. सपोज कोई ऑब्जेक्ट अभी मोशन परफॉर्म कर रहा है, सपोज ये टेबल है, टेबल के ऊपर मैंने एक बॉल रखा हूँ और ये बॉल मूव कर रहा है फ्रॉम दिस पोजीशन टू दिस पोजीशन. ओके, पोजीशन ए से पोजीशन बी तक ये बॉल अभी आने वाला है और ये स्ट्रेट लाइन में मोशन परफॉर्म कर रहा है. अगर इस बॉल का हमें डायरेक्शन चेंज करवाना है तो हमें क्या करना होगा? एक एक्सटर्नल फोर्स प्रोवाइड करना होगा.
जब तक इसे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं मिलेगा, ये बॉल का डायरेक्शन क्या होगा, चेंज नहीं होगा। ओके, और अगर ये बॉल की हमें स्पीड बढ़ानी है, जो ये मोशन परफॉर्म कर रहा है उसकी स्पीड बढ़ानी है, तो भी हमें क्या करना है, उसे एक्सटर्नल फोर्स प्रोवाइड करना है। ओके, सपोज अ व्हीकल इज रनिंग ऑन द रोड एंड दैट व्हीकल वॉन्ट्स टू इम्प्रूव इट्स इम्प्रूव और इंक्रीज इट्स स्पीड, इट विल रिक्वायर्ड फोर्स। ओके, आप लोग मोशन परफॉर्म कर रहे हो, आपको अगर अपनी स्पीड बढ़ानी है, यू विल रिक्वायर सम एक्स्ट्रा फोर्स। ओके, अगर आपको अपनी डायरेक्शन चेंज कर लिए, सो टू चेंज दैट डायरेक्शन ऑल्सो यू आर गोइंग टू रिक्वायर्ड फोर्स। ओके, सो फ्रॉम फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन वॉट वी कम टू नो दैट एनी स्टेशनरी ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू रिमेन स्टेशनरी अनटिल एन अनबैलेंस्ड एक्सटर्नल फोर्स एक्ट्स ऑन इट, और एनी ऑब्जेक्ट विच इज परफॉर्मिंग मोशन विल परफॉर्म द मोशन विद सेम स्पीड एंड इट इज नॉट गोइंग टू चेंज इट्स डायरेक्शन अनटिल एंड अनलेस एन एक्सटर्नल फोर्स एक्ट्स ऑन इट। ओके, सो दिस इज अबाउट द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। नाउ वी स्टडी दीज लॉज ऑफ मोशन टू अंडरस्टैंड फोर्स। ओके, और दिस फोर्स इज एप्लीकेबल और यूजफुल फॉर एनी मोशन। ओके, इट इज गोइंग टू बी सीन वेन एवर ऑब्जेक्ट इज परफॉर्मिंग मोशन, वी आर गोइंग टू एनकाउंटर विद दिस पर्टिकुलर फिजिकल एंटिटी कॉल्ड एज फोर्स। ओके, नाउ देर आर वेरियस टाइप्स ऑफ फोर्सेस। इन द फिगर यू कैन सी देर इज एन एग्जाम्पल ऑफ फ्रिक्शन फोर्स। ओके, देन ग्रेविटेशनल फोर्स इज देयर विच इज एक्टिंग ऑन एवरी ऑब्जेक्ट विच इज प्रेजेंट इन द अर्थ। ओके, सो then applied force, we can call this applied force also as muscular force। जब हम किसी दूसरे object के ऊपर अपना वजन मतलब अपना force apply करते हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे, applied force बोलेंगे। और ये applied force actually है क्या, हमारे muscles का ताकत है, हमारे muscles से जो energy निकलती है वो है, तो इसको हम लोग muscular force consider करते हैं। okay, then drag force is there, spring force, a force which is seen due to a spring। मैग्नेटिक फोर्स, वी नो अबाउट मैग्नेट्स। देन टेंशन फोर्स इज देयर, वी एक्सपीरियंस दिस फोर्स वेन एवर अ बॉडी स्ट्रेच। ओके, वेन एवर यू स्ट्रेच एनी ऑब्जेक्ट अ फोर्स इज गोइंग टू डेवलप इन दैट बॉडी एंड दैट फोर्स इज गोइंग टू बी अ टेंशन, टेंशन फोर्स। ओके, देर इज बियॉन्ड फोर्स। ओके, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ फोर्सेस। नाउ फोर्सेस आर बेसिकली कैटेगराइज्ड इन टू कैटेगरीज, that is contact forces and non-contact forces। So first we will see what is contact forces। Definition is when force is seen to act through a direct contact of the objects or via one more object, then that force is called as contact force। Okay, so by reading the statement you can understand there are two objects। Okay, object one and object two। Now suppose if object 1 is applying force on object 2, okay, and if there is a contact between these two objects when the force is applied, जब force apply किया जा रहा है उस time पे दोनों object के बीच में क्या है, contact है, तो इस type के force को हम लोग क्या बोलेंगे, contact force बोलेंगे। दोनों एक दूसरे को contacted है, attached है, दोनों एक दूसरे को छू रहे हैं, so ये force क्या हो जाएगा, contact force हो जाएगा। You can see in the picture below, okay, now this man is applying some force on the vehicle to move this vehicle, ये vehicle को आगे move करने के लिए जो इंसान है, जो human being है, वो क्या कर रहा है, force apply कर रहा है। okay, so to apply the force on that vehicle, he has to touch that vehicle, okay, उस गाड़ी को आगे ढकेलने के लिए, उसको move करने के लिए हमें क्या करना है, उसको धक्का देना है, तो धक्का देने के लिए हमें उसको हाथ लगाना पड़ेगा, मतलब फोर्स अप्लाई करने के लिए हम लोग क्या कर रहे, उस ऑब्जेक्ट को टच कर रहे। सो वेन एवर वी मेक अ कॉन्टैक्ट वाइल अप्लाइंग फोर्स, सच फोर्सेस आर कॉल्ड एज कॉन्टैक्ट फोर्सेस। ओके, एक और एग्जाम्पल है। ओके, नाउ दिस फुटबॉल इज देयर, ओके, इट इज स्टेशनरी इन दिस पोजिशन। Now if we want to move this football, इस football को हमें move करना है, तो हमें क्या करना है, उसे kick मारना है, मतलब force apply करना है, और ये force apply करने के लिए
हमारे फुट का और बॉल का कांटेक्ट होना क्या है, जरूरी है। अगर हम लोग जब तक उस बॉल के ऊपर पैर मारेंगे नहीं, जब तक पैर का कांटेक्ट होगा नहीं बॉल के साथ, वो बॉल मूव नहीं करेगा। सो जो फोर्स यहाँ पे हमें अप्लाई करना है, उसके लिए कांटेक्ट होना जरूरी है। सो ऐसे फोर्सेस क्या होते हैं? कांटेक्ट फोर्सेस होते हैं। ओके, सो जब फोर्स अप्लाई करने के लिए दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में कांटेक्ट इनिशियल होगा, कांटेक्ट इज रिक्वायर्ड टू अप्लाई दैट फोर्स, सो सच फोर्सेस आर कॉल्ड एज कांटेक्ट फोर्सेस। इसके एग्जाम्पल क्या है? मस्कुलर फोर्स इज द वेरी सिग्निफिकेंट एग्जाम्पल ऑफ दिस कॉन्टैक्ट फोर्स। ओके, सो मस्कुलर फोर्स हम लोग कब यूज करते हैं? वेन एवर वी वॉन्ट टू लिफ्ट समथिंग। ओके, कोई किसी चीज को उठाना है तो हमें मस्कुलर फोर्स अप्लाई करना है, किसी चीज को पुल करना है, वी यूज मस्कुलर फोर्स, एंड इफ यू वॉन्ट टू पुश समथिंग वी यूज मस्कुलर फोर्स। ओके, सो मस्कुलर फोर्स इज एन एग्जाम्पल ऑफ कॉन्टैक्ट फोर्सेस। दस अदर फोर्सेस ऑल्सो विच आर अंडर द कैटेगरी ऑफ कॉन्टैक्ट फोर्सेस, फॉर एग्जाम्पल यू कैन टेक मैकेनिकल फोर्स। ओके, अंटिल एंड अनलेस देर इज सम कॉन्टैक्ट बिटवीन द टू मशीन पार्ट्स, मैकेनिकल फोर्स इज नॉट गोइंग टू डेवलप। सो मैकेनिकल फोर्स इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ कॉन्टैक्ट फोर्सेस। ओके, नाउ आई विल सी नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस। सो वॉट इज नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स? सो वेन फोर्स इज अप्लाइड बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स, इवन इफ द टू ऑब्जेक्ट्स आर नॉट इन कॉन्टैक्ट, सच अ फोर्स इज कॉल्ड एज नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स। सो सपोज दो ऑब्जेक्ट्स हैं और वो दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में फोर्स अप्लाई हो रहा है, लेकिन फोर्स को इनिशिएट होने के लिए, अप्लाई जो होने वाला है फोर्स, वो स्टार्ट होने के लिए कॉन्टैक्ट की जरूरत नहीं है। ओके, एप्लीकेशन ऑफ फोर्स इज हैपनिंग विदाउट अ कॉन्टेक्ट ऑफ दिस टू ऑब्जेक्ट, सो सच फोर्सेस आर कॉल्ड एज नॉन कॉन्टेक्ट फोर्सेस। फॉर एग्जाम्पल यू कैन सी मैग्नेट, मैग्नेट के बाजू में अगर हम लोग कोई से भी आयन पार्टिकल्स रखेंगे, आयन ऑब्जेक्ट्स रखेंगे, तो वो क्या होगा? मैग्नेट उसको अट्रैक्ट करने वाला है। ओके, दोज पार्टिकल्स और इन दिस केस आयन नेल्स आर गोइंग टू अटैच और गोइंग टू अट्रैक्ट टुवर्ड्स दिस मैग्नेट, जाके वो मैग्नेट को चिपक जाएंगे। ओके, सो यहाँ पे क्या हुआ है? मोशन परफॉर्म हुआ है नेल्स का। नेल्स यहाँ पे थे, उन्होंने अपना पोजीशन चेंज किया और मैग्नेट को जाके चिपक गए। ओके, सो उन्होंने अपना पोजीशन चेंज किया, मोशन परफॉर्म किया है। मोशन परफॉर्म किया मतलब फोर्स आ गया है यहाँ पे। तो ये जो फोर्स अप्लाई हुआ है नेल के ऊपर, उसके लिए इनिशियली मैग्नेट और नेल्स के बीच में कोई कांटेक्ट नहीं था। ओके, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं थे। ओके, सो ये किसका एग्जाम्पल हो गया? नॉन कांटेक्ट फोर्स का एग्जाम्पल हो गया। एक और एग्जाम्पल है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, आप लोग सेवेंथ स्टैंडर्ड में स्टडी कर चुके हैं। व्हाट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स? इट इज अ फोर्स जनरेटेड इन एनी ऑब्जेक्ट ड्यू टू द इलेक्ट्रिकल चार्ज। ओके, और ड्यू टू द मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट। अगर ऑब्जेक्ट में इलेक्ट्रिकल चार्ज डेवलप हो रहा है और वो इलेक्ट्रिकल चार्ज डेवलप होने की वजह से अगर वो ऑब्जेक्ट किसी दूसरे नॉन इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल को अट्रैक्ट कर सकता है, तो ये प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलेंगे। ओके, सो दिस इज इलेक्ट्रोस्टैटिक। ओके, एंड द फोर्स विच इज एक्सपीरियंस इट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। ओके, सो हम लोग को एक एक्सपेरिमेंट मालूम है। व्हाट वी हैव टू डू? वी हैव टू रब द कोम्ब, ओके, ऑन आर हेयर, एंड वी हैव टू टेक दिस कोम्ब नियर टू पेपर पीसेस, पेपर के छोटे छोटे पीसेस करने, और उसके बाजू में हमें ये जो कोम्ब है उसे लेके जाना है। ओके, तो क्या हम देखेंगे कि जो पेपर के पीसेस है वो कोम्ब को जा करके अटैच हो जाएंगे, अट्रैक्ट होने वाले कोम की तरफ। ओके, एंड दे आर गोइंग टू स्टिक टू दिस पर्टिकुलर कोम। अगर हम लोग कोम को रब करते अपने हेयर में और उसके बाद ये पेपर के जो बारीक बारीक पीसेस है उसके बाजू में लेके जाएंगे, तो ये जो पेपर के पीसेस है वो क्या होंगे? कोम को अट्रैक्ट होंगे। यहाँ पे भी मोशन परफॉर्म हुआ है और ये मोशन परफॉर्म करने के लिए फोर्स की ज़रूरत है, और वो फोर्स क्या है? हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। ओके, सो
So this was the second example. There is one more example, gravitational force. Okay, आपने बॉल ऐसे रखा है ऊपर या फिर कोई सा भी चीज़ है, पेन है, उठाओ और उसको सिर्फ छोड़ो तो क्या होता है, वो पेन सीधा नीचे गिर जाता है. सो अर्थ का जो ग्रेविटी है वो क्या कर रहा है, इस पेन को नीचे पुल कर रहा है. ओके, सो यहाँ पे भी एक फोर्स इंट्रोड्यूस हुआ और वो फोर्स क्या है, हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स है. लेकिन ये फोर्स जो है उसके लिए ऑब्जेक्ट और सरफेस दोनों के बीच में, अर्थ सरफेस और ऑब्जेक्ट के बीच में कॉन्टैक्ट होना ज़रूरी नहीं होता है. सो ये एग्जाम्पल किसके, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस के एग्जाम्पल है. ओके, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस से भी मोशन परफॉर्म हो सकता है, ये तो हम लोग ये दो एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं. नेल्स का पोजीशन चेंज हुआ तो मोशन परफॉर्म हुआ है, यहाँ पे पेपर पीसेस का भी पोजीशन चेंज हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे ये मोशन है. अगर हम इसे और एक्सपेरिमेंटली समझना चाहते हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं, वी हैव टू टेक टू वाटर बॉटल्स. ओके, दोनों वाटर बॉटल्स में हमें मैग्नेटिक बार, ओके, बार मैग्नेट को रखना है. ओके, यू कैन सी हियर नॉर्थ पोल इज देयर एंड ऑन द अनदर बॉटल, ओके, साउथ पोल इज फेसिंग टू द नॉर्थ पोल. तो हमें मालूम है कि नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल क्या होगा, लाइक पोल्स रिपेल इच अदर एंड अनलाइक पोल्स अट्रैक्ट इच अदर. नॉर्थ पोल और साउथ पोल क्या होगा, अट्रैक्ट होगा, और नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल क्या होगा, रिपेल होगा, एक दूसरे से दूर दूर जाएंगे. अब यहाँ पे नॉर्थ पोल है और यहाँ पे साउथ पोल है, तो हमें क्या देखने मिलने वाला है कि ये बॉटल और ये बॉटल एक दूसरे को क्या हो जाएंगे, अट्रैक्ट होंगे, कोलाइड होंगे एक दूसरे से. सो यहाँ पे मोशन परफॉर्म हुआ है. अब ये मोशन किस वजह से परफॉर्म हुआ है, ड्यू टू अ मैग्नेटिक फोर्स. ओके, लेकिन इनिशियली दोनों भी मैग्नेट्स के बीच में कॉन्टैक्ट नहीं था, मतलब क्या, ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स में ही मोशन परफॉर्म हो सकता है. ओके, सो दिस इज अबाउट नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस. ओके, आई होप नाउ यू हैव अंडरस्टैंड अबाउट कॉन्टैक्ट एंड नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस. नाउ आई विल सी द फ्रिक्शनल फोर्स. ओके, सो वॉट इज मीन बाय फ्रिक्शनल फोर्स, वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड इट. Now let us consider that when a ball is kept on a table and pushed a little, it moves ahead and gets slow and stops. This is because of the force of friction between the ground surface and the object in motion. Okay, suppose आपने ball लिया है और उसको आपने floor पे ऐसे ही सिर्फ थोड़ा सा push करके छोड़ दिया है. So वो ball क्या होने वाला है? Okay, ये आपका floor है और ये ball क्या होगा? थोड़ा दूर तक ऐसा मोशन परफॉर्म करेगा और उसके बाद खुद ब खुद स्टॉप हो जाएगा, खुद ब खुद क्या होने वाला है, स्टॉप होने वाला है. अब अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन परफॉर्म कर रहा है तो उसे अपना मोशन स्टॉप करने के लिए भी फोर्स की ज़रूरत होती है. अब ये बॉल ने अपना मोशन स्टॉप किया, ना ही तो किसी ने आकर के उसको वहाँ पर रोका है, ना ही आगे दीवार आई है, कुछ नहीं, वो खुद ब खुद स्टॉप हो गया है. तो कौन से फोर्स की वजह से वो स्टॉप हुआ है? That force is nothing but a frictional force. वो जो force है जिस वजह से ball ने अपना motion stop किया है, okay, certain distance cover करने के बाद, वो कौन सा force है? Frictional force है. ये frictional force क्या होता है? Ground surface और object के बीच में होता है. जब कोई object motion perform कर रहा है तो उस object का जो bottom surface होगा और जो ground का surface होगा वो दोनों के बीच में एक force develop होगा, और वो force कौन सा होता है? फ्रिक्शन फोर्स होता है. ओके, अगर ये फ्रिक्शन फोर्स किसी भी रीजन की वजह से रिड्यूस हो जाए तो ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन ठीक से परफॉर्म नहीं कर सकता है. ओके, और कोई सा भी ऑब्जेक्ट क्यों ना हो, ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट रिक्वायर्स अ फ्रिक्शनल फोर्स, और अ फ्रिक्शनल फोर्स इज एक्टिंग ऑन दैट ऑब्जेक्ट वेन एवर दैट ऑब्जेक्ट इज परफॉर्मिंग अ मोशन. अगर कोई सा भी ऑब्जेक्ट मोशन परफॉर्म कर रहा है तो उसके ऊपर ये फ्रिक्शनल फोर्स होगा ही होगा. आया समझ में आप लोगों को? तो उसके बीच में और सरफेस के बीच में फ्रिक्शनल फोर्स होता है. ओके, ऑल द ऑब्जेक्ट्स इन मोशन हैव अ फ्रिक्शनल फोर्स एक्टिंग ऑन देम व्हिच इज एक्टिंग इन द डायरेक्शन अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ फोर्स. मतलब क्या है, सपोज आपका जो ऑब्जेक्ट है उसका डायरेक्शन राइट साइड की तरफ है
तो फ्रिक्शनल फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा, लेफ्ट साइड की तरफ होगा, आया समझ में? तो आपके मोशन का डायरेक्शन अगर राइट में है तो फ्रिक्शन फोर्स का डायरेक्शन उसके अपोजिट होगा, ओके? अगर आपका मोशन का डायरेक्शन अपवर्ड डायरेक्शन में है, ओके, सो फ्रिक्शन फोर्स क्या होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, आया समझ में? फ्रिक्शन फोर्स जो है वो किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए जरूरी है मोशन परफॉर्म करने के लिए, अगर वो रिड्यूस हो गया तो आप मोशन ठीक से परफॉर्म नहीं कर सकते। इसका सिंपल एग्जांपल है, सपोज आप रास्ते पे चल रहे हो, ओके, यू आर वॉकिंग ऑन अ रोड एंड सडनली योर फुट ड्रॉप्स ऑन अ बनाना पील, ओके, आपका जो पैर है वो बनाना पील के ऊपर, केले के छिलके के ऊपर पड़ जाता है, तो क्या होगा, आप स्लिप हो जाते हो। स्लिप क्यों होते हो आप, क्योंकि जो फ्रिक्शन फोर्स है वो रिड्यूस हो गया है आपके पैर के बीच में और जो इनिशियल सरफेस था जिसके ऊपर आप मोशन परफॉर्म कर रहे हो उसके बीच में क्या आ गया, एक दूसरा इंटरमीडिएटर ऑब्जेक्ट आ गया है, एक दूसरा ऑब्जेक्ट आ गया है जिसके ऊपर आपका कंट्रोल नहीं था, ओके, और फ्रिक्शन फोर्स क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। जैसे ही फ्रिक्शन फोर्स रिड्यूस होता है या फिर फ्रिक्शन फोर्स कंप्लीटली जीरो हो जाता है तो हम लोग क्या कर सकते, हम लोग का मोशन जो है वो इम्बैलेंस हो जाएगा, हम लोग मोशन ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, ओके? सो वी हैव टू रिमेंबर दैट व्हेनेवर एन ऑब्जेक्ट इज परफॉर्मिंग अ मोशन देयर इज वन फोर्स व्हिच इज डेवलप्ड बिटवीन द ऑब्जेक्ट एंड द सरफेस, ओके, एंड दैट फोर्स इज नथिंग बट फ्रिक्शन फोर्स, ओके? सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर। Your homework for today's lecture is going to be you have to make a list of some more examples in which contact and non-contact forces are applied. So you have to list down some incidents or circumstances where contact forces are observed and non-contact forces are observed. Okay, ऐसे examples लिखने जहाँ पे contact force आपको देखने मिलते हैं और ऐसे कुछ examples लिखने जहाँ पे non-contact force देखने मिलते हैं. Okay. So we will meet in next lecture. Okay, thank you everyone.